आपने यह तो सुना होगा कि आसमानी बिजली गिरने से पहले हमारे बाल खड़े हो जाते हैं, मगर ऐसा होता क्यों है? तो देखो भैया, जब आसमान में बिजली बनने लगती है तो बादलों और जमीन के बीच बहुत ज्यादा इलेक्ट्रिक चार्ज इकट्ठा होने लगता है। ये इलेक्ट्रिक चार्ज हमारे शरीर तक भी पहुंच सकता है, क्योंकि इंसान भी बिजली को कंडक्ट करता है। और जब ये इलेक्ट्रिक चार्ज हमारे आसपास आता है तो हमारे बाल छोटे छोटे एंटीना की तरह रिएक्ट करते हैं और खड़े हो जाते हैं। और हाँ, ध्यान रहे, अगर कभी आपके भी बाल अचानक ऐसे खड़े होने लगे तो समझ जाना आपके पास या ऊपर बिजली गिरने वाली है। इसलिए ऐसी कंडीशन में तुरंत झुक जाए, जमीन पर सपाट लेटने के बजाय बैठ जाए और धातु की चीजों से दूर हो जाए और भागकर किसी सेफ जगह पर चले जाए।